Hello student, today we are here to discuss on the topic reproduction in plants. As we have already studied in the previous classes about the reproduction, it is also an important process takes place in living beings. जैसे कि nutrition, excretion, respiration, blood circulation, उसके साथ साथ ये भी हमारी life की एक important process है reproduction. ठीक है, so it takes place in living beings as it is reproduction. Re means what? Again and again, and to produce of their own kind. It is a process in which the organism reproduce or produce their own kind with the help of a special type of system called reproductive system. Okay, so reproduction can be classified on the basis of involvement of parent. It is as asexual reproduction and sexual reproduction. Asexual reproduction means only single parent is required in this case. Only one parent is required in the asexual type of reproduction. While sexual reproduction having involvement of two types of parents, that is male and female, both the parents are required. Male and female, both the plants are required for the production of new plant or new seeds. Okay, as we know that plants reproduce with the help of seeds, but firstly we can say that flower is its reproductive unit. Means the flower is the important unit for the reproduction, because male and female flower having the gametes or the cells called germ cells in them, and they combine together to form zygote. After fertilization they form zygote. So here we are discussing today about the asexual reproduction in which only single parent is required. There are four types or many types of asexual reproduction in this book, in your book here. Fission, budding, fragmentation, spore formation, regeneration, all these are involving in asexual type of reproduction. For example, if we go through fission, the fission means breakdown into two or more parts, breakdown of an organism. Or we can say that cell division, by dividing the cell. Okay, it takes place with the help of cell division. As single parent is required, and here in case of amoeba, a lower organism can reproduce with this process called fission. Fission and fusion are two different terms. Fusion means judna, fission means tootna. यहाँ पर जो ऑर्गेनिज्म होते हैं ज्यादातर वो लोअर ऑर्गेनिज्म होते हैं, ज्यादा डेवलप ऑर्गेनिज्म नहीं होते हैं. एंड हियर वी आर टॉकिंग अबाउट द यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म अमीबा. दिस अमीबा कैन रिप्रोड्यूस बाय डिवाइडिंग इटसेल्फ इनटू टू पार्ट्स. व्हेनेवर दिस डिवीजन टेक्स प्लेस इन फ्रॉम द न्यूक्लियस एंड द साइटोप्लाज्म, द न्यूक्लियस ऑल्सो डिवाइड एंड साइटोप्लाज्म ऑल्सो डिवाइड एंड द सेल गेट मेच्योर्स. जब सेल मेच्योर होती चली जाती है, बड़ी होती चली जाती है, तो सेल अपने आप ही क्या होती है, डिवाइड होने लग जाती है. व्हेन देयर इज ब्रेकडाउन ऑफ सेल और डिवीजन ऑफ सेल इनटू टू इक्वल और टू डिफरेंट सेल्स, देन इट इज कॉल्ड बाइनरी फिशन. एक सेल से दो सेल का बनना, और ये सेल जो खुद एक ऑर्गेनिज्म है अमीबा, अपने ही तरह दूसरे और भी ऑर्गेनिज्म अमीबी डॉटर अमीबी को फॉर्म कर देता है, एंड वी कॉल इट एज बाइनरी फिशन. सो हियर द फिशन मीन्स ब्रेकडाउन और सेल डिविजन इन अ सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म लाइक अमीबा. वी हैव डिस्कस फॉर द वी कैन राइट हियर द एग्जाम्पल ऑफ फिशन इज अमीबा. इट ऑल्सो टेक्स प्लेस इन पैरामीशियम, यूग्लिना एंड बैक्टेरिया. मेनी मोर ऑर्गेनिज्म शो दिस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन. उसमें एक सेल डिवाइड होकर दो या दो से ज्यादा सेल्स में कन्वर्ट हो जाती है, डिवाइड हो जाती है. अमीबा में बाइनरी फिशन हो रहा है, एक सेल से दो सेल बन रही है. प्लाज्मोडियम जो कि एक तरह का मलेरियल पैरासाइट है, एट अ टाइम मेनी सेल्स आर प्रोड्यूस इन साइड अ सेल. एक ही न्यूक्लियस बहुत सारे न्यूक्लियस में डिवाइड हो जाता है और बहुत सारे प्लाज्मोडियम एक साथ प्रोड्यूस कर सकता है. मेनी प्लाज्मोडियम आर प्रोड्यूस एट अ टाइम, एंड दिस टाइप ऑफ फिशन इज कॉल्ड मल्टीपल फिशन. बाइनरी मीन्स एक से दो में बनना, और मल्टीपल मीन्स बहुत सारे एक साथ बन जाना. ठीक है, सो दिस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन इज फिशन, दैट इज बाइनरी फिशन इन अमीबा एंड मल्टीपल फिशन इन द मलेरियल पैरासाइट कॉल्ड मलेरियल ऑर्गेनिज्म कॉल्ड प्लाज्मोडियम. प्लाज्मोडियम जो कि हमारे
मुकोजल ऑर्गेनिज्म है मलेरिया का, मलेरिया कॉज करने वाला ऑर्गेनिज्म है, मॉस्किटो तो उसका पैरासाइट है यहाँ से वहां ले जाता है, वो वेक्टर है, लेकिन प्लाज्मोडियम जो कि मलेरिया कॉज करता है उसमें मल्टीपल फिशन होता है। ठीक है, नेक्स्ट इज बडिंग। बडिंग मीन्स फॉर्मेशन ऑफ बर्ड ऑन द बॉडी ऑफ ऑर्गेनिज्म। अगर ये कोई एक हाइड्रा है या एक ऑर्गेनिज्म है, उसके साइड से ही एक प्रोट्यूबरेंस फिंगर लाइक प्रोजेक्शन विल अराइज, एक फिंगर की तरह छोटा सा बर्ड जैसा निकल के आने लग जाता है। एंड दिस द बर्ड विच डिटेचेस फ्रॉम द बॉडी ऑफ ऑर्गेनिज्म एंड गेट अटैच टू द सबस्ट्रेटम, किसी सबस्ट्रेटम से जाकर वो अटैच हो जाता है और फिर इंडिविजुअली अपना ग्रो होने लग जाता है। मतलब अपनी ही तरह के ऑर्गेनिज्म को ये हाइड्रा बर्थ देते हैं, और हम कह सकते हैं कि एक ही ऑर्गेनिज्म अपने ही तरह के ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं बाय द प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बर्ड एंड इज कॉल्ड बडिंग। ओके, सो पेरेंट बॉडी से बर्ड का अराइज होना, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन का अराइज होना और उसका कंप्लीटली डेवलप होकर नए ऑर्गेनिज्म में कन्वर्ट होना। ठीक है, जब वो बॉडी से डिटेच हो जाता है, अलग हो जाता है, तो एज ए इंडिविजुअल वो ग्रो करने लग जाता है इन केस ऑफ बडिंग एंड इट इज हाइड्रा। ईस्ट ऑल्सो शो दिस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन। ईस्ट एक यूनिसेलुलर फंगस है, एक तरह का फंगस है जो कैसा है, जो बर्ड के थ्रू ही बाय द फॉर्मेशन ऑफ बर्ड्स ऑन द बॉडी ऑफ द ऑर्गेनिज्म इट कैन रिप्रोड्यूस इन टू द न्यू ऑर्गेनिज्म। As the birds are formed, they also get detached from the body of the parent organism and develop into the new one. Okay? ये नए अपने yeast को और develop कर देते हैं, अपने ही जैसे organism को produce कर देते हैं. So, this is also the example of budding. Okay? In case of, if the yeast cannot detach from the body and form a chain, long chain भी बना सकते हैं, अपने ही तरह की birds की एक long chain बना सकते हैं. As you seen in the idli or the cake dough having the yeast powder, हम उसमें yeast powder डालते हैं जिससे वो fluffy बन जाता है। Fluffy क्यों बनता है, क्योंकि ये yeast जो है बहुत जल्दी multiply होकर और उसे क्या बना देता है, spongy बना देता है। ठीक है, so it takes place in budding takes place in yeast and hydra, the examples in which the asexual type of reproduction budding takes place is yeast and hydra. Okay, next one is fragmentation. Fragmentation, fragments means kya, fragments ka meaning hi yahan par dikh raha hai, pieces, chote chote tukde. Dekhiye sare mein apna meaning uska chupa hai. Fission means breakdown, fusion matlab judna, fission yani tootna, to yahan fission diya hai matlab tootna, ek cell se do cell mein banna. बडिंग मीन्स बाय द फॉर्मेशन ऑफ बर्ड, बर्ड मीन्स एक कली के रूप में बाहर आना और उस पेरेंट ऑर्गेनिज्म से न्यू ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन होना। फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन मीन्स फॉर्मेशन ऑफ पीसेस। इन केस ऑफ स्पायरोगायरा, स्पायरोगायरा नाम का ये जो एल्गी है, ब्लू ग्रीन एल्गी हैविंग अ टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन कॉल्ड फ्रेगमेंटेशन, इट इज अ एसेक्शुअल टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन। दिस स्पायरोगायरा और ब्लू ग्रीन एल्गी When mature enough, है ना, ये जब mature हो जाती है तब ये छोटे छोटे pieces में टूटने लग जाती है and each piece can develop into a new individual. हर एक piece क्या कर सकता है, एक नया individual form कर सकता है। ठीक है, it can develop a new individual and a complete ribbon like body will be formed by a single piece or fragment. So this is called fragmentation or it is a type of asexual reproduction. Takes place in spirogyra. A new organism is formed without the involvement of another parent. Only single parent or single plant body is required. Okay. Next one is spore formation. Spore formation. Spores means these are the very lightweight bodies act as a seeds. Okay. The spore formation is most common in bacteria as well as fungus. तो फंगस का जो होता है, कई बार ब्रेड मोल्ड्स आपने देखे होंगे, ब्रेड के ऊपर कुछ फंगस ग्रो होने लग जाती है, ब्रेड मोल्ड्स कहलाते हैं। ठीक है, अगर एक दो दिन तक अगर आप ब्रेड जो आपने या चपाती ब्रेड या अचार मुरब्बे उनका अगर ध्यान नहीं रखा, उसमें प्रॉपर प्रिजर्वेटिव नहीं डाला है, या हम लंच बॉक्स में ब्रेड का टुकड़ा भूल चुके हैं, दो दिन तक रखा रह गया, तब हम उसमें देखते हैं कि जो ब्रेड का पीस था हमारा, ऑन द पीस ऑफ ब्रेड
पेच लाइक स्ट्रक्चर अराइजेस, छोटे छोटे से पेचेस उसमें दिखाई देने लग जाते हैं, व्हाइट व्हाइट पेचेस दिखाई देने लगते हैं। जब हम माइक्रोस्कोपी स्टडी करें इनकी, व्हेन द पीसेस द पेचेस आर ऑब्जर्व देन वी सी दैट सम थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड माइसिलियम और क्लस्टर ऑफ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर ऑफ दिस फंगस ग्रो देयर एंड द स्पोर्स आर फॉर्म इनसाइड द स्फेरिकल बॉडी कॉल्ड स्पोरेंजियम। स्पोरेंजियम जैसी स्फेरिकल बॉडी में ये स्पोर ग्रो होने लग जाते हैं, और ये किसके ऊपर होते हैं, ये माइसिलियम के ऊपर एक ऐसे स्टॉक लाइक पोर्शन होते हैं, उनको हाइफी कह रहे हैं, इट इज हाइफा, ओके, एंड हैविंग अ स्मॉल लाइट वेट बॉडीज कॉल्ड स्पोर्स। दी स्पोर्स आर द रिप्रोडक्टिव बॉडीज विच इज हेल्पफुल इन द फॉर्मेशन ऑफ द न्यू प्लांट, न्यू फंगस ग्रो करने में। ये बहुत सारे स्पोरेंजियम है, ये स्पोरेंजियम क्या हो रहे हैं, ये स्पोरेंजियम जब मैच्योर हो जाते हैं, बड़े होते चले जाते हैं, देन दे बर्स्ट ओपन एंड दी स्पोर्स आर स्केटर्ड हियर एंड देयर। जैसे ये स्पोरेंजियम बड़े बड़े होते चले जाते हैं, इनके अंदर से जो लाइट वेट स्पोर्स हैं वो बाहर निकल कर हवा में इधर उधर उड़ जाते हैं। एवरी टाइम इन आवर सराउंडिंग मेनी स्पोर्स आर प्रेजेंट, सो दी स्पोर्स आर द जनरेटिव बॉडी और जर्मिनेटिव बॉडीज विच कैन गिव द और रिप्रोड्यूस बाय देयर ओन। वेन दे गेट इनफ फेवरेबल कंडीशन दी स्पोर्स कैन जर्मिनेट इन टू द न्यू माइसिलियम और फंगस। द जर्मिनेटिंग फेवरेबल कंडीशन में भी वॉट वाटर एयर एंड वार्म्थ ऑफ सनलाइट, दे रिक्वायर्ड वाटर एयर एंड वार्म्थ ऑफ सनलाइट। वेन एवर दे गेट एनी फेवरेबल कंडीशन देन दे जर्मिनेट। इफ द फेवरेबल कंडीशन इज नॉट रीच, तब ये स्पोर जो बहुत ही पतले पतले हैं, ये अपने चारों तरफ एक मोटा सा कवरिंग बना देते हैं, जिसे कि हम सिस्ट कहते हैं। Whenever unfavorable conditions are there, when they cannot germinate, they cannot able to germinate, जब वो germinate नहीं हो पा रहे हैं, तब अपने चारों तरफ एक hard covering बना लेते हैं, thick covering बना लेते हैं, जिसे कि हम क्या कहते हैं, cyst, जिसकी वजह से उनके अंदर वो spores as it is stored रहते हैं और हवा में इधर उधर movement करते रहते हैं और पूरी तरह खत्म नहीं हो पाते। जब भी उन्हें वो germination के लिए conditions मिल जाती है favorable condition, then they germinate to form the माइसेलियम ऑफ दिस फंगस एंड दीज आर इन ब्रेड मोल्ड्स। बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ स्पोर फॉर्मेशन इज ब्रेड मोल्ड्स और एस्परजिलस। ओके, दीज ब्रेड मोल्ड्स शो दिस टाइप ऑफ स्पोर फॉर्मेशन और स्पोरुलेशन। स्पोर्स इसमें जर्मिनेट हो पाते हैं, ग्रो हो जाते हैं, और ये स्पोर्स इधर उधर स्कैटर्ड होकर हवा में अपने आप जब उनको फेवरेबल कंडीशन मिल जाती है तब रिप्रोड्यूस होने लग जाते हैं। ठीक है, सो दीज आर द टाइप ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन विच इज टेक्स प्लेस इन ऑर्गेनिज्म, लोअर टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म मोस्टली, एंड ओनली द सिंगल पेरेंट इज रिक्वायर इन दिस केस। ओके, देन वी विल गो थ्रू द लेक्चर इन वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन मीन्स द प्लांट्स ऑल्सो शो द नेक्स्ट टाइप ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कॉल्ड वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। In which vegetative means what? The parts of plant, plant के ही parts से नए plant का grow होना। छोटे छोटे जो plant के parts है like stem, root and leaf, these are capable of producing of their own kind. Like vegetative propagation is a reproduction with the help of vegetative parts of plant. Vegetative parts like root, stem and leaf. The roots also can reproduce of their own kind. Okay? So, root, stem and leaves are helpful in producing their own kind. Okay? So, roots in case of carrot, radish, we observe that carrot, radish like roots can develop their own plant. जैसे अगर हमने कैरेट का छोटा सा पीस यहाँ पर अगर हमने पानी में रख दिया या किसी सॉइल में लगा दिया, तो ये जो छोटा ऊपर का डिस्क शेप पीस है ये अपने आप ही ग्रो होने लग जाता है और उसमें लीफी पोर्शन भी दिखाई देने लग जाता है, एंड दिस ग्रो इन टू द न्यू इंडिविजुअल और न्यू प्लांट। फ्रॉम अ रूट, छोटी सी रूट के पीस से ही एक नया प्लांट ग्रो हो गया। सो रिप्रोडक्शन थ्रू रूट्स,
okay, in case of carrot, radish and sweet potato. Sweet potato is also an example of the reproduction from vegetative part. Sweet potato, okay. In case of stem, stem means like sugar cane. Sugar cane तो सबने देखी है. It is what? Having some nodes and internodes. इसपे थोड़े से कहीं ना कहीं गांठे सी होती है ना. तो ये जो शुगर केन वाला पोर्शन है जहां पर ये इस तरह की नोडल पोर्शन है वहां से एक्सिलरी बर्ड ग्रो होने लग जाती है और ये नए प्लांट को ग्रो कर सकता है. ठीक है, तो स्टेम पार्ट इज ऑल्सो हेल्पफुल इन रिप्रोडक्शन. लाइक पोटेटो इज ऑल्सो टाइप ऑफ स्टेम. पोटेटो भी एक तरह का स्टेम है. हैविंग सम स्कार लाइक पोर्शन, थोड़े से यहाँ पर कुछ स्कार लाइक पोर्शन होते हैं, हम बोलते हैं आई ऑफ पोटेटो. आई ऑफ पोटेटो विच आर केपेबल ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बर्ड लाइक पोर्शन. इसमें से ही कुछ उगता हुआ सा कई बार आपको दिखाई देता है. दिस इज वॉट इट इज अ न्यू प्लांट विच इज ग्रोइंग फ्रॉम द वेजिटेटिव पार्ट ऑफ दिस रूट ऑफ स्टेम ऑफ पोटेटो. ओके, वी कॉल इट एज ट्यूबर. स्टेम का ट्यूबर वाला पार्ट है ये पोटेटो का. छोटे छोटे टुकड़े कट करके और अगर हम ग्रो कर दें सॉइल में, देन ईच पीस कैन एबल टू ग्रो इन टू द न्यू प्लांट. हर एक पीस, स्टेम का कट पीस क्या कर पाएगा, ये नए प्लांट को डेवलप कर पाएगा. ओके, पोटेटो, जिंजर. जिंजर इज ऑल्सो वॉट हैविंग सम नोडल पार्ट लाइक लाइनिंग जिन उनमें होती है, ये लाइन लाइन सी होती है. ये स्टेम की खासियत है कि इसमें स्टेम में नोड और इंटरनोड पाए जाते हैं. सो ये जो लाइंस हैं ये क्या है, इनकी नोड एंड बीच वाली जो है उसको हम कहते हैं इंटरनोड. सो फ्रॉम दिस इंटरनोडल पोर्शन रूट्स एंड लीफ लाइक पोर्शन अराइजेस इन केस ऑफ जिंजर, ऑल्सो कॉल्ड राइजोम. जिंजर के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं, राइजोम ऑफ जिंजर कैन एबल टू ग्रो इन टू द न्यू प्लांट. सो जिंजर ऑल्सो कैन रिप्रोड्यूस विद द हेल्प ऑफ स्टेम. ओके, सो हमने रूट का देखा कि रूट किसके थ्रू रिप्रोड्यूस हो रही है. एग्जाम्पल कौन हो गया, कैरेट, रेडिश, स्वीट पोटेटो. जबकि स्टेम के केस में एग्जाम्पल क्या होगा, पोटेटो, यस पोटेटो, शुगर केन एज वेल एज जिंजर. ओके, दीज आर द एग्जाम्पल विच इन विच द प्लांट्स कैन रिप्रोड्यूस और ग्रो इन टू द न्यू प्लांट विद द हेल्प ऑफ स्टेम पार्ट. स्टेम से ही नया प्लांट ग्रो हो गया. यहाँ रूट से नया प्लांट ग्रो हुआ था, यहाँ स्टेम से हो गया. इन केस ऑफ लीव्स, लीव्स का सबसे बेस्ट एग्जांपल है ब्रायोफिलम लीफ. ब्रायोफिलम लीफ हैविंग अ स्मॉल बर्ड लाइक पोर्शन, छोटे छोटे से लीफलेट्स या सीडलिंग्स यहाँ पर हमको देखने को मिलते हैं. ठीक है, प्लांटलेट्स देखने को मिलते हैं. उनकी पूरी लीफ मार्जिन पर ही क्या होते हैं, ग्रो करने की टेंडेंसी होती है लीफलेट्स को ग्रो करने की. और ये जो छोटे प्लांटलेट्स हैं ये जब लीफ के ऊपर ही ग्रो होने लग जाते हैं, जब प्लांट से अटैच्ड है लीफ उसी समय ये प्लांटलेट्स छोटे छोटे से ग्रो होने लग जाते हैं और लीफ से ही न्यूट्रिशन लेकर और बढ़ते चले जाते हैं. व्हेनेवर दे कैन फॉल डाउन, जब भी वो हल्के से धक्के से या हवा से नीचे गिरते हैं, जहां उनको सॉइल मिलती है वहीं वो ग्रो होने लग जाते हैं. कई बार ये लीफ पर ही ग्रो होते होते जब लीफ पूरी पीली हो जाती है, येलोइश हो जाती है, देन दे लीव फॉल डाउन एंड ऑल द प्लांटलेट्स ग्रो इनटू द न्यू इंडिविजुअल. एग्जांपल इज ब्रायोफिलम लीफ. ब्रायोफिलम लीफ एंड बेगोनिया आर द टू एग्जांपल ऑफ लीफ विच कैन रिप्रोड्यूस ऑफ देयर ओन काइंड. वो अपने ही तरह के नए इंडिविजुअल को ग्रो कर सकते हैं. सो ये नेचुरल मेथड है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन की. These are the natural method of vegetative propagation with the help of root, stem and leaves or vegetative parts of plant. Okay? Some other examples like grass family में runners के form में एक ही पौधे की जो branch होती है वो आगे बढ़ती चली जाती है soil में जहाँ जहाँ attach होती है और वहीं वहीं वो नया plant grow कर देती है. Strawberry, grass, mint ये सबसे best example है runners के लिए. ठीक है, सो वेजिटेटिव पार्ट लाइक रनर्स. रनर्स भी किसका है, एक तरह का ग्रास फैमिली का, जो जहां जहां वो अटैच होता है वो रूट उसकी प्लांट की स्टेम वहां वहां से नया पौधा ग्रो हो जाता है. ठीक है, सो रनर्स एंड एरियल स्टेम की मदद से भी नए प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं. एरियल स्टेम मीन्स हवा में जो स्टेम ग्रो होकर आती है, जैसे कि
in case of branches or plant parts which arise in the aerial area. मतलब हवा में जो कई बार क्या होते हैं, स्टेम हवा में ग्रो होकर और नई रूट्स को प्रोड्यूस करने लग जाते हैं. सो इन दैट केस ऑल्सो न्यू प्लांट्स कैन बी ऑब्टेंड विद द एरियल स्टेम. ओके, सो इज इट क्लियर दैट वेजिटेटिव प्रोपगेशन फ्रॉम रूट्स, एग्जाम्पल कैरेट, रेडिश एंड स्वीट पोटेटो, द रूट पार्ट कैन बी एबल टू ग्रो इन टू द न्यू प्लांट. पूरा नया पौधा बना देता है रूट से. स्टेम से ग्रो होने वाले पोटेटो, शुगर केन, जिंजर जैसे बल्ब और जो राइजोम होते हैं इनके, वो खुद ही क्या होते हैं, उनके ऊपर कुछ स्कार लाइक पोर्शन होते हैं या नोडल पोर्शन होते हैं, वहां से एक्सिलरी बर्ड ग्रो होकर और नया प्लांट ग्रो हो सकता है स्टेम के थ्रू. लीव्स फॉर एग्जांपल ब्रायोफिलम इन विच सम प्लांटलेट्स, छोटे छोटे प्लांटलेट्स इसकी मार्जिन पर ग्रो हो जाते हैं और वो जैसे ही सबस्ट्रेटम पे या सॉइल पर जाकर गिरते हैं वहां वो अपने आप प्रोपोगेट होने लग जाते हैं, ग्रो होने लग जाते हैं. सो दीज आर द नेचुरल मेथड ऑफ वेजिटेटिव प्रोपोगेशन. आर्टिफिशियल मेथड्स ऑफ प्रोपोगेशन आर ऑल्सो देयर, दैट इज लेयरिंग, ग्राफ्टिंग, स्टेम कटिंग इन केस ऑफ रोज. ओके, सो इस तरह की आर्टिफिशियल मेथड भी हैं, हम नेक्स्ट लेक्चर में इन्हें डिस्कस करेंगे. ओके, क्लियर, रिवाइज इट एट होम एंड प्रिपेयर द नोट्स फॉर द सेम. थैंक यू, हैव अ नाइस डे.